Hey, what's up guys? Welcome to my channel and I am back with a new video. The Nokia 10 is going to be a camera based, which packs insane hardware which will make sure the device stand out from every smartphone out there. Nokia isn't just focusing on hardware, they are working on software side as well. Nokia 10 की डिस्प्ले की कुछ हिंट देखने को मिला है और यहाँ पे डिस्प्ले के बारे में जो इन्फॉर्मेशन मिला है वो काफी बेहतर है और यहाँ पे आपको एक बेजल लेस एज टू एज डिस्प्ले देखने को मिलेगा and that's exactly what the render of the Nokia 10 shows to us. Also, as you can see, the bezels are extremely thin and the chain is significantly smaller. Nokia 10 पे जो 108 मेगापिक्सल कैमरा सेंसर इम्प्लीमेंट किया जाएगा वो बाकी फोन की कैमरा सेंसर से काफी एक्सपेंसिव है, which again mean that it's a better piece of technology. According to a very popular Chinese tech website, Nokia इस बार ये फोन पे वायरलेस चार्जिंग को और भी बेहतरीन तरीके से इम्प्लीमेंट करेगा, जो और भी फास्ट एंड क्विक वायरलेस चार्ज टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करेगा और ये फोन होगा एक फ्लैगशिप प्रीमियम फोन जहाँ पे IP67 की रेटिंग भी मिलेगा जो वाटर एंड डस्ट प्रूफ टेक्नोलॉजी सपोर्ट करती है। A few months ago, we saw a report that said the Nokia 10 will have a increase in display fingerprint scanning area, जो Nokia 10 को अनलॉकिंग एक्सपीरियंस को और भी बेहतर एंड स्मूथ बनाएगा। फिंगरप्रिंट स्कैनिंग एरिया ज्यादा होने के कारण आप फोन को पहले से और भी बेहतर एंड इजीली अनलॉक कर पाएंगे, जो Nokia 10 की एक खासियत है कि आपको यहाँ पे ज्यादा बड़ी स्क्रीन साइज मिलेगा और यहाँ पे उसके साथ आपको ज्यादा बड़ा साइज का इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनिंग एरिया भी मिलेगा। जैसे मैं आपको पहले बताया था कि यहाँ पे 10 टाइम्स ऑप्टिकल टाइप जूम मिलेगा, जिसे आप 100 टाइम्स डिजिटल जूम भी कर पाएंगे, जो ये फोन को पहला फोन होगा Nokia की तरफ से जहाँ पे इतनी बड़ी साइज की जूम ऑप्शंस मिलने वाला है। इसके साथ आप अगर बात करते हो Nokia 10 का बाकी फीचर के बारे में, तो ये फोन पे आपको मिलेगा 6.6 इंच क्वाड HD प्लस सुपर एमोलेड डिस्प्ले विद 598 पिक्सल पर इंच डेंसिटी। यहाँ पे Nokia 10 का कलर ऑप्शंस के बारे में भी काफी सारी इन्फॉर्मेशन मिला है, जो ये फोन ब्लैक, ब्लू एंड पिंक कलर के ऑप्शन के साथ मार्केट पे देखने को मिलेगा। Nokia ये सभी कलर मार्केट एंड कंट्री के हिसाब से लॉन्च करेगा और ये काफी हद तक श्योर है कि सभी कलर एक ही मार्केट के अंदर शायद आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसके बारे में जो भी नया अपडेट आएगा, जो भी नया न्यूज आएगा वो आपको मैं सबसे पहले इन्फॉर्म कर पाऊँ, ताकि आप इस डिवाइस के बारे में सभी रिपोर्ट और सभी न्यूज सबसे पहले जान सके। So let me know your thought on this and I will see you guys tomorrow. Peace out.